आपने ये ज़रूर सुना होगा कि आज इतने मिलीमीटर में बारिश हुई, आज इतने सेंटीमीटर बारिश हुई, लेकिन मिलीमीटर और सेंटीमीटर को लेंथ नापने के लिए यूज़ किया जाता है। इससे रेनफॉल कैसे नापी जाती है, आइए जानते हैं। देखिए, एक गैजेट होता है जिसे बोलते हैं हम रेन गेज। वो कुछ इस प्रकार का दिखता है। जब भी बारिश होती है इसे ओपन एरिया में रख दिया जाता है और पानी जब इसमें भर जाता है तो उसको मेज़र किया जाता है। इस पर मार्क लगे होते हैं 1 mm, 2 mm, 3 mm। जहाँ तक पानी भर जाता है उसी को डिक्लेयर कर दिया जाता है कि आज इतने mm बारिश हुई, आज इतने सेंटीमीटर बारिश हुई।